वाली बांसुरी बजा के दिखाना भैया। कीबोर्ड पे चाय पड़ जाए थोड़ी थोड़ा ओटर कपड़ा थोड़ी देर तू देर ले दार सही ना बंदरी दार आप इसी गांव से हो? रुपाइली भट्टा से। क्या नाम आपका? सलीम जी। अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ये बांसुरी बजाना कहाँ सीखी तुमने? ऐसे ही सीखे घर पे ही। अच्छा, घर पे ही बैठे बैठे? क्या किसी ने सिखाई? नहीं अपना आप ही सीखी। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। बहुत प्यारी बांसुरी बजाते हो आप। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे आगे चले आप कौन से गांव से हो? यहाँ के रुपाइली भट्टा है ना? बहुत बहुत धन्यवाद आपको, जो बहुत इतनी सुरीली आप मुरली बजाते हो। हमको पहली बार मिले हैं, संपर्क किया है अब इनसे, मिलते रहेंगे आगे। बहुत बहुत धन्यवाद।